हमारे पास एक LG का होम थिएटर बनने आया है। इसमें दिक्कत क्या है आपको दिखाते हैं। इसमें क्या है, ये ऑन तो प्रॉपर हो रहा है, ये देखिए ये सब काम कर रहे हैं, सारा कुछ इसमें काम कर रहा है, पर इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। जो ये बूफर है ये वर्क नहीं कर रहा है। जब हम कनेक्ट भी कर लेते हैं, ठीक है, तो ये आवाज़ वर्क नहीं कर रहा है। तो चलिए इसके ऊपर आज हम देखेंगे कि कैसे ये वर्क करेगा या कैसे करता है। इसमें फॉल्ट का है, मतलब फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये LG का है, देख सकते हैं आप, ये LG का होम थिएटर है, ये देखिए LG ब्रांडिंग, ठीक है। चलिए इसके अंदर देखते हैं इसमें क्या क्या सिस्टम लगा होता है, अपना क्या चेक करनी है। देखिए ये ऑक्स के लग रहे हैं, ऑक्स इन, ऑक्स लेफ्ट और राइट। ये इसमें स्पीकर लगे हैं, 8 ओम का ला सकते हैं हम अलग से, जो इसके स्पीकर से। और ये LG का लोगो देख सकते हैं आप, ठीक है। और ये आपका जो है इसके अंदर सिस्टम लग रहा है, ठीक है। ये जो है आप देख सकते हैं, ये इसमें क्या रहता है कि सबसे पहले आपकी ये जो है, ये देख सकते हैं, ये वाला जो सेक्शन है आपका, ये वाला, ये देख सकते हैं रेक्टिफायर लग रहा है। ये आपकी पावर सप्लाई है, देख रहे हैं, जो जितना भी ये सिस्टम है, ये जो पूरा है, यहाँ तक जो है कि पावर सप्लाई बन रही है। यहाँ से हम लगा ली रेक्टिफायर से आउट होकर DC, फिर ये आपका सिस्टम लगा है चॉपर वगैरह। ये एक रेगुलेटर IC है, ये 12 वोल्ट जब मिलती है यहाँ से डायोड के थ्रू, तो ये उसे डाउन करके 5 बनाती है आगे पैनल के लिए, ठीक है। अब आपकी 2 IC लग रही है, एक और ये 2, एक IC इसमें बूफर के लिए होती है, और एक IC जो है आपके 2 पीछे स्पीकर्स यहाँ लगते हैं उनके लिए दी गई है, ठीक है। इस तरह से अभी क्या है, इसमें साउंड नहीं आ रहा है, तो हमने इस IC का नंबर देख सकते हैं आप, थोड़ा जूम कर दिखाता हूँ मैं आपको, दिख पा रहा है तो, अगर आप देख पाएंगे IC का नंबर लिख रहा होगा आपका, ठीक है। तो इसको हमने इसका डेटा सेट निकाला IC नंबर पढ़ के, और उसके बाद हमने सोचा कि अगर इसे चेंज खराब तो नहीं है। हम इनकी इनपुट वोल्ट चेक करिए, इनपुट वोल्टेज प्रॉपर मिल रही है, आउट नहीं हो रहा था। तो इसमें दिक्कत कहाँ आई है, इसमें क्या था, ये IC में कुछ आगे से सिग्नल्स आते हैं। जैसे अगर आपको यहाँ पे एक IC में प्रिंट आउट हम दिखाएंगे आपको तो प्रिंट आउट में क्या रहता है कि इसमें ऑप्शन होता है म्यूट का, तो ये IC म्यूट पे थी, तो हमने दिखाते हैं आपको, यहाँ पे लिखा म्यूट लिख रहा होगा, तो आप दिखाते, अगर मैं दिखाऊँ, देखिए यार 9 वोल्ट है, यहाँ पे आपका ग्राउंड है, या 5 ऐसे करके आएगा। अगर ये देखिए 5 वोल्ट या 9 वोल्ट, अगर आप मीटर लगाते हैं तो यहाँ पर आपको 9 वोल्ट मिलेगा, यहाँ आपको 5 वोल्ट मिलेगा, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आप देखना चाहें तो। देखिए ये देखिए हमने मल्टीमीटर को जो है उस पर चेंज लगा दिया है, ठीक है। अब हम जो है बारी बारी से आपको वोल्टेज चेक करवाएंगे। देखिए DC मोड लगा दिया मीटर को हमने, ये देख सकते हैं आप, पहले पॉइंट पे लिखा है 9 वोल्ट, ठीक है। हम लगाते हैं 9 पे से, ऐसे प्रो टच करेंगे, अब देखिए 9 वोल्ट आ रही है, ठीक है। इस तरह से हम, ये देखिए ग्राउंड है या 5 है 3rd नंबर पे, अब यहाँ लगाते हैं हम 5 नंबर पे। अब देखिए प्रूफ हमारी जो हिल रही है, इसलिए जो आया थोड़ा सा वोल्टेज का आप देख सकते हैं, देखिए 5 वोल्ट मिल रहा है। तो क्योंकि हमने ऐसी डेटा से निकाली, तो हमें पहला पिन जो है पॉजिटिव आता है, ठीक है, पॉजिटिव वोल्ट होता है उसका। देखिए यहाँ में वोल्टेज नहीं मिल रही है, देखिए आगे हो सकता है कि पैनल से वोल्टेज ना हो रही हो। तो हमें करना क्या है, यहाँ पे 5 वोल्ट को, और ये म्यूट लिख रहा है आगे पे, अगर देख सकते हैं आप, उसमें शॉर्ट कर देंगे आप। इससे क्या होगा, इसको ड्रैग कमांड मिल जाएगी, ठीक है। तो इससे ये ऑन, अगर ये IC सही रहती है तो ऑन हो जाएगा। अगर ऐसे करने पे नहीं चल रहा है तो आपकी ये IC जो है ख़राब है, तब ये आपको चेंज करनी रहेंगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसे ट्राई करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। ये हमने इसकी सोल्डरिंग कर दी है 5 नंबर म्यूट को। अभी हम लगा के चेक करेंगे इसे कि क्या रिस्पॉन्स रहता है। प्रॉपर वर्क करने लगा है,
देखिए ओके हो गया।